तो हर हर महादेव, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो ये वीडियो वही लोग देखें जो केदारनाथ आना चाहते हैं। तो फिलहाल आपको हम बता दें कि हम लोग जो है केदारनाथ के लिए निकले हुए हैं और अभी स्टे किए हुए हैं सोनप्रयाग में, जो कि अभी हम लोग सोनप्रयाग से जाएंगे गौरीकुंड और वहां से ट्रैक करने वाले हैं। और नीचे थोड़ी लंबी लाइन लगने वाली है क्योंकि कल ही जो है केदारनाथ के कपाट खुलने वाले हैं, तो काफी भीड़ हमको देखने को मिल सकती है। और जो लोग यहाँ आने वाले हैं वो मेरा पुराना वीडियो देख ले, उसमें मैंने बहुत सी चीजें बताई हैं जो आपको प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकते हैं यहाँ आने से पहले। तो आपको बता दें कि जो सोनप्रयाग है वहाँ पे जो जिन लोगों का रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है, कुछ लोगों का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे भी हो जा रहा है जिनकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है। और बाकी यहाँ पे चेकिंग हो रही है कि जो लोग रजिस्ट्रेशन हुआ है वही लोग यहाँ से आगे गौरीकुंड के लिए जा पाए। तो फिलहाल आपको हम लोग नीचे ले चलते हैं और जो भी प्रोसेस है और जो भी बातें हैं वहाँ आपको बताएंगे। तो हम लोग तैयार हो चुके हैं और ये रूम हमने लिया था 1500 में, जो कि कॉस्टली तो है पर ठीक हमें मिल गया। और अभी हम लोग तैयार हो चुके हैं पूरा और अभी निकलेंगे हम लोग नीचे और आपको नीचे से दिखाते हैं कि कितनी लंबी लाइन लगी हुई है। और अभी 7 बजे है, तो अभी सुबह के अप्रॉक्स 7 बज रहे हैं और ये कुछ लाइन वहाँ तक चली गई है और काफ़ी लंबी लाइन है। तो अभी हम लोग भी निकलने वाले हैं क्योंकि मौसम थोड़ा साफ लग रहा है। जो कल आया था कि अलर्ट आया था कि 1-2 दिन के लिए जो केदारनाथ के लिए यात्री आए हुए हैं वो ट्रैक ना करें, और 30 अप्रैल तक जो रजिस्ट्रेशन है वो भी बंद हो गई है। तो अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं और आपको और जो प्रोसेस है वो दिखाएंगे। सामने जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है, जो लोग रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए हैं उनके लिए भी अवेलेबिलिटी है कि लोग वो आकर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करा पाएँ। तो यहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन हो रहा है फिजिकल, जो लोग करवा नहीं पाए हैं उनका रजिस्ट्रेशन हो रहा है। और ऐसी कुछ लाइन है, आगे चेक पॉइंट है, वहाँ पे चेक हो रहा है जो लोग रजिस्ट्रेशन करवाएं कि नहीं। तो काफ़ी लंबी लाइन है। तो फिलहाल हम लोग निकल गए हैं आगे, और जो हमें गाड़ी मिलेगी गौरीकुंड के लिए वो थोड़ी सी आगे मिलेगी सोनप्रयाग से निकलने के बाद चेकिंग पॉइंट के। तो अभी हम लोग वहाँ जा रहे हैं और अभी थोड़ी व्यवस्था दिख रही है, जो कि हरिद्वार और सोनप्रयाग में कल हम लोग स्टे किए थे तो इतनी सुविधाएं नहीं थी। जो ये बल्ली लगे हुए हैं वो कल लग रहे थे। तो अभी हम लोग आगे चल रहे हैं। तो ये एक लोहे का ब्रिज है जिससे क्रॉस करके आपको दिख रहे हैं गाड़ियाँ, वहाँ 50 रुपये में मिलेंगी। और ऐसी कुछ सिक्योरिटी है जो आपको देखने को मिलेंगी। ये सारी जो जानकारियाँ पुलिस वाले दे रहे हैं। और अभी लाइन काफ़ी लंबी है गाड़ी के लिए भी और सिक्योरिटी के लिए भी। तो जो गाड़ियाँ काफ़ी इनफ है सबके लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रशासन एकदम लुल्ल पड़ा हुआ है यहाँ पे, लोग कहीं से भाग जा रहे हैं। सब लोग यहाँ साइड से हमको लाइन में खड़ा कर दिया गया है। सब लोग यहाँ साइड से चले गए तथा कथित मुस्टंडे लोग चले जा रहे हैं। हम लोग बैठ चुके हैं और जा रहे हैं गौरीकुंड के लिए। अभी भी बर्फ होगा ऊपर अब तो नहीं होगा फिर। तो अभी हम लोग गौरीकुंड पहुंच चुके हैं और यहाँ से हमारी पैदल यात्रा शुरू होगी। और हमें यहाँ पे 16 किलोमीटर दिखा रहा है केदारनाथ ट्रैक, जबकि हमें जाना है अप्रॉक्स 22 किलोमीटर गौरीकुंड। अभी हमें थोड़ा और ऊपर जाना है। वैसे मार्केट आ गई है गौरीकुंड की। और हमने ये स्टिक लिया है जो दिख रहा है आपको, ऊपर पर्सन 50 रुपये पड़ा है। और यहाँ से हमने आलू का पराठा ऑर्डर किया है। तो नाश्ता करते हैं और फिर ऊपर के लिए चढ़ाई करते हैं हम लोग। तो जो हमने ऑर्डर किया था आलू का पराठा और चाय वो आ चुकी है। तो अभी हम लोग नाश्ता करेंगे और सीधे जाके केदारनाथ में ही जो और नाश्ता या फिर जो भी लंच डिनर जो भी करना है वो वहाँ करेंगे। और अभी निकलते हैं और आपको सारी डिटेल देते हैं कि जो खच्चर का प्राइस क्या है। और ये हमने जो डंडा लिया है वो पर पर्सन हमें 50 रुपये पड़ा है। अभी हम लोग नाश्ता करते हैं और निकलते हैं। तो ये जो आपको दिख रहा है वो कुंड है, वो काफ़ी गर्म होता है। और सामने जो है वो केदारनाथ से जो नदी बहती है वो जा रही है, मंदाकिनी नदी। और अभी हम लोग ऊपर आ गए काफ़ी। तो चलिए चलते हैं आगे। घोड़े कचर के रेट चल रहे हैं, वो 2,500 से 3,000 है, पर अवेलेबिलिटी नहीं है, आपको बुक करना होगा। तो प्राइस तो एवरेज ही है,
पहले जो था पिछले साल वो 2200 से 2300 था और अभी वही 500-600 बढ़ा है, तो ज़्यादा कुछ है नहीं चेंजेस। और अभी हमने अप्रॉक्स 1 किलोमीटर ट्रैक कर लिया है। तो जो बाबा की डोली है वो अप्रॉक्स 9 बजे के आसपास गौरी कुंड से निकल चुकी है केदारनाथ जी के लिए, और हम लोग अभी 45 मिनट पीछे हैं। मतलब अगर हमें रामबाड़ में वो मिलेंगे तो आपको दिखाने का पूरा प्रयास रहेगा, और वो हमें देखना है, काफ़ी मन है हमारा, इसलिए थोड़ा हम लोग जल्दी चलेंगे। और अभी थोड़ी थोड़ी जो सांस है वो फूल रही है हमारी, क्योंकि ना हमें प्रैक्टिस है। मतलब ट्रैक तो कोई भी करता है, वो 6 महीने साल भर में एक बार करता है, तो उसका आदत नहीं है हमें। और अभी काफ़ी जाना है, अभी एक ही किलोमीटर हुआ है, तो एक्साइटमेंट तो है और मज़ा काफ़ी आने वाला है। अगर हमें बाबा की डोली दिखेगी तो आपको ज़रूर दिखाएंगे। तब तक आगे चलते हैं हम लोग। 2-2.5 किलोमीटर चलने के बाद हम लोग रुके हुए हैं और ऐसा कुछ व्यू है यहाँ से, तो थोड़ा फ़ोटो क्लिक कराएंगे हम लोग। और बात करें अगर रात को आप ट्रैवल करेंगे ना, तो आपको ये देख रहे हैं लाइट वो मिलेंगी। तो मेरा मानना है कि आप 2 बजे 3 बजे के बाद ही जो ट्रैक है वो स्टार्ट करें, और अर्ली मॉर्निंग आप पहुँच जाएंगे वहाँ पे अप्रॉक्स 10-11 बजे तक। और एक बात है कि अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं ना, तो जो अगर आपके पास क्षमता नहीं है तो आप ज़बरदस्ती ऊपर चढ़ने की कोशिश ना करिए, या तो आराम से चढ़िएगा या फिर जो घोड़ा गाड़ी है मतलब वो कर लीजिएगा, जो आपको 2500 से 3000 रुपये पड़ेगा। तो ऐसे ही आपको रास्ते भर जो ये शॉप्स हैं वो देखने को मिलेंगी, और यहाँ आपको जैसे बिस्किट है, पानी है, नींबू पानी है, चाय है, ये यहाँ पे अवेलेबल है। और आप व्यू देखिए, ऐसा व्यू आपको हर आधे किलोमीटर पे मिलेगा। अभी तो हम लोग शुरू किए हैं, तो ये जो फ्लोर है काफ़ी साफ़ है, और अभी बारिश हो जाएगा थोड़ा, और खच्चर ज़्यादा चलने लगेंगे ना, तो रास्ता बहुत कीचड़ जैसा हो जाता है। तो अभी हम लोग 4.5-5 किलोमीटर आए होंगे। एक ये रास्ता जा रहा है और एक ये शॉर्टकट है, तो हम लोग इसी रास्ते से आगे जाएंगे अब। पर आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आपको रिस्क लगेगा तो आप लोग मत जाइएगा। क्यों भाई? बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। तो अभी इनकी भी हालत ख़राब हो गई है, और इसीलिए बोल रहे हैं कि अगर आपके पास पिज़्ज़ा तो मत खाओ गाइस, चाउमीन मत खाओ गाइस, रोटी खाओ गाइस बस केवल। तो मैं बोलना चाह रहा था कि अगर आपके पास बजट है तो आप ज़रूर से घोड़ा कर लीजिएगा, वरना इनकी तरह आपके भी हालात हो सकते हैं। तो अभी हम लोग अप्रॉक्स 5 किलोमीटर आ चुके हैं, और भीमबली जो है वो यहाँ से 0.5 किलोमीटर है, और 11 किलोमीटर केदारनाथ है। और ऐसे कुछ जो रहने के बसेरे हैं वो देखने को मिलेंगे, और खाने पीने की चीज़ों के लिए। तो शुरू में जितना प्रॉब्लम हुआ था चढ़ाई करने में, अभी उतनी खड़ी चढ़ाई नहीं है। शायद रामबाड़ जो है वहाँ से जो चढ़ाई है वो शायद खड़ी है, ऐसा लोग बता रहे हैं। और जो पुलिस वाले सर लोग मिले थे, उनका कहना था कि 2 बजे के बाद थोड़ा मौसम में चेंज आने का संभावना है, तो वो भी हमें देखना है। आने से पहले आप वेदर जो है वो ज़रूर चेक कर लें ऐप पे। हमें 10 किलोमीटर केदारनाथ से रामबाड़ के 1 किलोमीटर, और बेस कैंप के लिए 8.5 किलोमीटर जाना है। तो अभी इंसान से ज़्यादा खच्चड़ है, क्योंकि ये सारे सामान लेकर जा रहे हैं, और हमने अपना 6 से 7 किलोमीटर का ट्रैक कंप्लीट कर लिया है। और नीचे जो प्राइस था वो 2500 से 3000 था, और ऊपर का प्राइस है 2000 रुपये। तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो आप अगर आना है तो नीचे से ही मन बना कर लेकर आइएगा। हमें यहाँ से ब्रिज क्रॉस करना है, और जो रास्ता दिख रहा है जिग-जैग रास्ता है, मतलब खड़ी चढ़ाई आपको देखने को मिलेगी। और अभी इधर तो थोड़ी उतनी खड़ी चढ़ाई नहीं थी जो हमें वहाँ देखने को मिल रही है। तो अभी हम लोग रामबाड़ पहुँचने वाले हैं। तो फिलहाल केदारनाथ जाने के लिए रामबाड़ के पास से आपको 2 रास्ते मिलेंगे, जो एक ये है जो काफ़ी लंबा दिख रहा था, ठीक है, और हमने एक लिया है जो ये जा रहा है, और यहाँ से हम लोग ऊपर जाएंगे धीरे धीरे। देखते हैं
कि कौन सा पास पड़ता है, और वो हम सजेस्ट कर देंगे आपको भी। मेरे हिसाब से ये हमें काफ़ी छोटा लग रहा है और इसमें काफ़ी पैसेज हैं। और इधर से जो घोड़े हैं वो खच्चर नहीं जा रहे हैं, उस वाले रूट से जो घोड़े हैं वो खच्चर भी जा रहे हैं। तो अभी तक जितनी भी आपने चढ़ाई की थी वो कुछ भी नहीं है, असली चढ़ाई ये सब है। और आपका मनोबल गिर जाएगा, गिराइएगा मत, धीरे धीरे आराम से चढ़िएगा। तो इतने सारे ब्लॉगर हैं और सारे एक साथ ब्लॉग क्यों करे जान रहे हैं, क्योंकि सबको दिख गया स्नो और नया कंटेंट। तो अभी हम लोगों ने अप्रॉक्स 10.5 किलोमीटर जो है चढ़ाई कंप्लीट कर ली है, और बस बाकी तो रह गया है 5.5 किलोमीटर। और वो देखिए असली ब्लॉगर भाई है भाई, असली खुशी जैसे उसको मिल रही है, वो दर्द छुपा रहा है अपना ट्रैक का इसमें। तो काफ़ी अच्छा है, अभी बहुत ज़्यादा बर्फ़ मिलेगी। और ये जो बर्फ़ वो पुरानी है, अभी ताज़ी वाली नहीं, ब्लैक आइस में हो चुकी चेंज। और अभी आगे शायद हम लोगों को फ्रेश मिलेगा। चौली पहुँच गए हैं, यहाँ भी रेस्टोरेंट और रुकने की काफ़ी अच्छी व्यवस्था है। और ऐसा कुछ व्यू है, और ये खच्चरों से बच के रहें। तो अगर आप जा रहे हैं तो इन खच्चरों से बच के रहिएगा, क्योंकि ये लोग अभी नीचे लोग धक्का मारे थे लेडीज की, मतलब उनको चोट लग गया था काफ़ी, और बहुत ऐसे केसेस सुनने में भी आए हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको बचना है तो यहाँ ध्यान देना होगा, क्योंकि पूरे रोड रास्ते में आपको ये देखने को मिलेंगे। तो बच के चलिएगा, ध्यान से चलिएगा और आराम से चलिएगा। हम लोगों ने 10 बजे स्टार्ट किया था जैसा आपको बताया था शुरू में ही, और अभी 2 बज रहे हैं। हम लोगों ने अप्रॉक्स 11 किलोमीटर कवर कर लिया है। और जो हमारे साथ जैसे बहुत लोग रहते हैं वहाँ पे, कोई 5:30 बजे, कोई 8:30 बजे चल रहा है, और हमारे साथी हैं वो लोग भी। हमारे दोस्त लोग पीछे हैं क्योंकि वो लोग क्रॉस नहीं कर पा रहे, और हम थोड़ा जल्दी जा रहे हैं क्योंकि हमें रूम भी देखना है। हम लोग ऊपर देखते हैं और जो भी हमको जानकारी आपको बताने लगी मिलेगी वो देते रहेंगे। तो कल इसीलिए रोका जाएगा कि इतनी ज़्यादा परत, मतलब ये जो रास्ता है पूरा यहाँ तक, पूरा लेवल तक परत, मतलब एक इंसान आराम से ढक जाएगा इसमें। इसलिए शायद कल जो अनाउंसमेंट हो रही थी रोका इसीलिए जा रहा था। ये ताज़ा बर्फ सारा, और लोग कुछ गए हैं एंजॉय करने के लिए, यहाँ पे लग रहा था। अब यहाँ से 2.5 किलोमीटर रह गया है, और नीचे हमने एक बेस कैंप है वहाँ पे बात किया था। तो पर पर्सन वो लोग 500 ले रहे हैं, और अगर सिंगल लेना है कैंप तो वो 700 दे रहे हैं। तो ज़्यादा सही है कि हम लोग ऊपर ले लें, सेम प्राइस में ऊपर हमें मिल जाएगा, बस 50-100 ऊपर नीचे होगा। तो चलिए अभी चलते हैं हम लोग। जो आइस है उससे सब पानी निकल रहा है, और जो हमारे खच्चर हैं उनके गोबर से पूरा कीचड़ बन गया है। और बरसात में ज़्यादातर यही प्रॉब्लम है चढ़ाई करते वक्त। तो अभी हम लोग आ चुके हैं जहाँ सारे खच्चर्स जो सवारियों को उतारते हैं, बस यहीं पर। इसके आगे जाना अलाउ नहीं होता उनको, क्योंकि बहुत गंदगी हो जाएगी आगे। तो हम लोग अभी बेस कैंप पहुँच चुके हैं, और यहाँ अभी स्नोफॉल स्टार्ट हो गया है। और हमने बात किया है कि हमें जो रहने का ठिकाना है वो अप्रॉक्स 600-800 यही रेट अभी चल रहा है। तो अगर भीड़ ज़्यादा होगी तो भैया यार गजब हो भाई साहब। कंट्रोल। तो हम लोग बेस कैंप आ चुके हैं। यहाँ से केदारनाथ 1 किलोमीटर रह गया है, और अभी जो एक टेंट लग रहे हैं उनका प्राइस हमने पता किया है 600 है, और अभी जो शेयरिंग में है वो 800 रुपये है। तो थोड़ी प्राइसिंग रेट बढ़ रहा है क्योंकि अभी स्नोफॉल स्टार्ट हो गया है। और पता करते हैं और लेकर रेंट अपना ये जो बैग है वो रख कर हम लोग आगे चलते हैं, और आपको दिखाते हैं केदारनाथ का जो अभी कैसा दिख रहा है वहाँ से। हमारे मित्र हैं जो 2 घंटा लेट आ रहे हैं, साथ में चले थे, और हमने वो टेंट लिया था 500 रुपये में। अभी इनको दिखाते हैं टेंट, और बाद में बात बताते हैं आपको सारी।
के 1 बज रहे हैं और काफ़ी सफोकेशन हो रहा था कैंप में, तो हम लोग वॉक करके केदारनाथ की तरफ 2 किलोमीटर आए हैं और हमें ये 2 किलोमीटर नहीं है 200 मीटर था, तो ये आग मिली है और अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है। और अभी थोड़ी देर बाद जाके रूम में 2-3 घंटे का नैप लेंगे हम लोग या सोएंगे, उसके बाद वापस से केदारनाथ के लिए जाएंगे। और अभी जो रूम बाहर यहाँ का टेम्परेचर वो -4 है और थोड़ी देर में -5 चला जाएगा 2 बजे तक, तो काफ़ी ठंड है। लोग मजाक में इसको हल्के में न ले, बहुत सीरियसली ले और अपना थोड़ा बजट बढ़ा कर आए। आप भी कुछ बोलना चाहेंगे? देखो भैया, हम तो यही बोलना चाहेंगे कि आओ आराम से बढ़िया, लेकिन व्यवस्था के साथ आना। ऑनलाइन बुकिंग जरूरी है हर क्योंकि चीज़ की। सरकार के भरोसे रहोगे चूतिया बन जाओगे। कुछ व्यवस्था नहीं है, पानी नहीं मिल रहा, देख रहे हो गला सूखा जा रहा है। चलिए कोई बात नहीं, ध्यान रखिए अपना। हर हर महादेव, जय श्री केदार।